तो हे गाइस, आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं स्मोक वाटरफॉल। हाँ गाइस, तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक इस प्रकार की एक बोतल। आप किसी भी प्रकार की बोतल का यूज कर सकते हैं, और एक सीज़र की, एक कुछ इस प्रकार का पेपर, आप किसी नोटबुक वगैरह में से भी ले सकते हो, और एक माचिस की। तो सबसे पहले हम इसके रैपर को निकाल देते हैं। उसके बाद गाइस, हम लोगों को करना कुछ नहीं है, इस तरीके से एक कैंची की मदद से यहाँ पर एक होल करना है। तो गाइस, आप सभी को इस प्रकार से एक होल कर लेना है, और उसके बाद इसको रखता हूँ मैं साइड में, और एक इस प्रकार से एक पेपर लेकर के और उसका हमें इस प्रकार से एक रोल बनाना है। और रोल बनाने के बाद हमें सिंपली उसको इसके अंदर डाल देना है। अब हम लगाते हैं इसमें। तो गाइस, अब करते हैं हम थोड़ा सा वेट, उसके बाद स्टार्ट होगा ये मैजिक। तो गाइस, जैसा कि आप सभी देख पा रहे हो, यहाँ पर धीरे धीरे ये यानी कि जो स्मोक है वो नीचे किस तरीके से झरने की फॉर्म में नीचे गिर रहा है। ये देखिए गाइस, ये देखिए गाइस, यहाँ पर ये देखिए, ये देखिए गाइस, आप इसका इस्तेमाल किसी भी जगह पर कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर कागज़ का इस्तेमाल किया है। आप इससे किसी भी डेकोरेटिव गाइस, कैसा लगा ये हमारा ये स्मोक वाटरफॉल। अगर ये अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना, और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना गाइस। ऐसे ही इस पर नए नए एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड वीडियोस आती रहेंगी। तो मैं आप सभी से विदा लेता हूँ। तो तब तक के लिए आपसे जय हिंद एंड वंदे मातरम।